सैम नॉकआउट भाई। मोटी भैंस गिर गई। सो गाइस फाइनली हम लोग वाटर गेम तो खेल लिए हैं एंड हम रात को आज रात ही हमारा लास्ट डे है, तो हम लोग सोच रहे हैं अच्छे से रेडी होके फ़ोटो शूट करवा लेते हैं, क्योंकि उसके बाद हम नहीं कल रहेंगे इस रिजॉर्ट में। तो वी आर पीपल आर लाइक ऑल कम्प्लीटली लुकिंग सो प्रिटी तो के पास बहुत लोग हैं, तो हम लोग यही इसलिए बहुत अच्छे से रेडी हो गए एंड आज पूरा फ़ोटो शूट होगा। उसके बाद 1 घंटे के बाद डिनर होगा, तो एंड फायर कैंप भी होने वाला है, तो आपको वो भी दिखाऊंगी। तो हम लोग जो अच्छे से दिख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट अस। चलो देखते हैं कैसा होगा हमारा फ़ोटो शूट एंड ऑफ कोर्स आप लोग बताओ इतने दिन में आपका कौन सा दिन अच्छा लगा? हाँ, क्योंकि मैं एक दिन का मैंने पोस्ट करने वाली हूँ, सो बी ट्यून्ड टू वॉच माई डांटली एपिसोड 1 and 2 and 3 days of spending in the resort and उसके बाद तो मुझे पता नहीं खुद। सो बाय बाय। जो सैमसंग में वीडियो अच्छा आता है बे। फाइनली हमारा 3rd डे है एंड हम जा रहे हैं, आज लास्ट दिन है हमारे इस रिजॉर्ट में। तो हम चप्पल के अंदर रखेंगे फोन। तो हम लोग जा रहे हैं स्विमिंग करने के लिए। इतने सारे लोग हैं, मन ही नहीं कर रहा। कोई नहीं आएगा बट हम लोग जा रहे हैं क्योंकि हमें नहाना भी है। मुझे भी नहाना है, इसके साथ नहाऊंगी मैं आज। तो हम आज नहाएंगे मस्त, तो स्विमिंग पूल का वाइब लेने वाले हैं यार। सब कोई तो है, तो कुछ नहीं होगा। आज लास्ट दिन, आज लास्ट दिन है। हमारा पूलिंग डेट हो गया है, हम जा रहे हैं फ्रेशन अप होने के लिए। फ्रेशन अप हो गई।